अगर हमने इस बड़े से पहाड़ के नीचे से पाइपलाइन निकाल दी तो हमें करोड़ों रुपए का प्रॉफिट हो जाएगा। लेकिन जितना ये काम आसान दिख रहा है उससे कहीं ज्यादा मुश्किल है। जो भी ठेकेदार आता है इस पहाड़ को देखकर पहले ही भग जाता है। इस पहाड़ को फोड़ने में लाखों रुपए का तो बारूद ही लग जाएगा। लालच में आकर ये काम तो ले लेता, चाहे कितना ही मुश्किल काम हो। हम और हमारी कंपनी कभी पीछे नहीं हटती। सबसे पहले तो अपनी केट की मशीन को इस पहाड़ पे उतार देते। काम पूरा करने के लिए बिहार की टीम के लिए टीन सेट भी बनवाई देते। इस काम को पूरा करने में सबसे बड़ा टास्क है इस पहाड़ को फोड़ना। गाँव का एरिया होने की वजह से यहाँ पाइप का ट्रक लाना भी नामुमकिन है, लेकिन कंपनी का काम हमें किसी भी तरह पूरा कर देना ही पड़ेगा। पोकलेन मशीन से सबसे पहले तो ट्राले आने की जगह करवा लेता हूँ। अब सीधा चल लेता हूँ पाइपलाइन की फैक्ट्री में। हमें इस पहाड़ के नीचे से एमएस का 700 का डाया निकालना है। ये एक पाइप हमें पूरे 65,000 का पड़ रहा है। पाइपलाइन का काम करने और सीखने के लिए मुझे फॉलो कर लीजिए। जय श्री राम।